जय आदिवासी जय जहर और हाथ जोड़ के विनती है कि मेरे तरफ से पहली बार इतना बड़ा टेज पे मैं बोलने गया था तो उसमें मेरे तरफ से कुछ गलत बोला गया होगा तो माफ़ करना दिल से क्योंकि मैंने इतना बड़ा टेज कभी किया नहीं था मैं एक आप सब सब लोगों को पता है कि मैं एक बिजनेसमैन मैन हूँ मेरा बिजनेस में मैं व्यस्त रहता हूँ ज़्यादा ये ऐसी चीज़ों पर मुझे ध्यान नहीं रहता है उसके वजह से मेरे से कुछ दो शब्द या एक शब्द कोई भी शब्द इन मेरे से गलत निकल गए उनका वहाँ से तो माफ़ करना और प्रोग्राम के बारे में तो बताने का कई चांस ही नहीं है कि बहुत अच्छा बहुत अच्छा इन प्रोग्राम हुआ आप लोगों का और डांगी कॉमेडी और ख़ास करके हमारे सौलेश भाई और गुजर भाई को मेरे ग्रुप की तरफ से और मेरे तरफ से बहुत बहुत धन्यवाद और डांग के प्रजा और डांग के जितने भी मेरे जाने वाले लोग उनको वाले लोग उनको भी उनके तरफ से भी मैं माफी मांगता हूँ उन, उनको भी मैं मेरे मुँह से माफी मांगता हूँ तो मेरे से कुछ बोला गया होगा तो माफ करना और बैंड के बारे में भी काफी सारे लोग नाराज थे गुजर भाई लेट हो चुका था उसके वजह से पब्लिक नाराज़ हो गई थी अपना हमारा प्रोग्राम थोड़ा डिले मिड नाइट तक तो चला था उसके वजह से ज्यादा करके तो पब्लिक ने परेशान खेले थे तो उसके लिए मैं जो हमारे बहन को उसके माफी मांगता हूँ कि अगले किसी टाइम में हम तो आपको परेशान नहीं होने देंगे मेरा वादा है आप थोड़ा हमारे साथ में जुड़े रहे और कोऑपरेट करने के लिए धन्यवाद और तो मित्रों अजित भाई कीध के पण कलाकार इंस्टाग्राम है सुब्राज बेन ना जितनापन लवर्स था नाचवाना તો એ લોકોને અમે બહુ જરાક રાહ જોડાવેલી કેમકે પ્રોગ્રામ જ એકસો ને સતાવીસ પ્રોગ્રામ હતા એમાં સો પોગ્રામ ટ્રોફીવાળા પતી ગયેલા અને હજુ પણ સતાવીસ ટ્રોફી કલાકાર લોકોને આપવાને રહી ગયેલી છે હજુ તે છે જ અને હજુ એ લોકો એ છે એ અમે એ લોકો પાસે આપું ને ફોટા પાડું જ કેમકે એ લોકોને બહુ રાહ જોડાવેલી ને પોગ્રામમાં આ આજ અમે આપી દે તે તો જે શુભરાત બેન માં નાચો આવે ને એ લોકો અમારને બહુ એમ કરે કે જલ્દી ચાલુ કરો જલ્દી અજીતભાઈ ને ફોન કરે અમને કરે કે જલ્દી ચાલુ કરો એટલે કઈ નહીં માફ કરજો હજુ બીજી વાર આપણે ધમાકા રાખીશું એમાં પછી આપણે કઈ નવો તરીકા તે હમણાં તો એક થયું તો પરફેક્ટ અજીતભાઈ બરોબર જ થયું કોઈ ઈસુ નથી ઈસુ નહીં હે मुझे अभी मैं में बात करूंगा पूरा होगा तो मैं हिंदी में ही बात करता हूँ okay, okay. आप लोगों के साथ मैं ज्यादा रहूंगा तो जल्दी ही वो भी टॉकिंग करना चालू करूंगा गुजराती गुजराती थोड़ी थोड़ी आज गए अब तुम अभी थोड़ा थोड़ा आता है लेकिन ज्यादा नहीं आता है तो लोग हंसेंगे और एक बंदे ने कमेंट किया था की कि चेतर भाई जैसा है ना ये अजीत सर बाइक नहीं करते या फिर वो भाषण नहीं करते नहीं। तो जो भी फैन मेरे से जुड़े हुए हैं हमारे से जुड़े हुए होंगे देखो ये पॉलिटिक्स और मेरा काम दोनों में काफी डिफरेंस है वो समझ क्योंकि हैतर भाई तो हमारे लिए क्या है हमारे समाज के लिए क्या है वो सबको पता है नहीं। नहीं। और मैं पॉलिटिक्स नहीं है उसके वजह से मुझे चेतर भाई से कंपेयर मत करो मुझे चेतर भाई से सीखना पड़ेगा बोलने के लिए क्योंकि हम तो रोज बिजी रहते हैं हमारे काम में तो माफ करना मेरे फैन ने कमेंट किया था मैंने नीचे देखा था तो मैंने ये कमेंट किया कि मैं पॉलिटिक्स नहीं हूँ तो चेतर भाई जैसे तो मैं यहाँ पे भाषण नहीं कर सकता हूँ तो मेरे फैन को मैं हम नाराज़ नहीं करेंगे नेक्स्ट टाइम अच्छे से हम तैयारी के साथ में आएंगे कोई एक हाथ प्रोग्राम में देखेंगे और वैसे ही जुड़े रहे हो हमारे साथ में और गुजर गुजर डांगी कॉमेडी और डांगी कॉमेडी के साथ में जुड़े रहने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों को और मेरे ग्रुप की तरफ से भी बहुत बहुत आप लोगों को धन्यवाद ऐसे ही सपोर्ट करते रहना और एक दूसरी बात जो अभी मिल्स का एक नया आई डी है नया है ना अभी। अभी वो भी शुभराज का मसाला का वो पता नहीं इंस्टाग्राम में होगा वो मैंने मेरे को मैनेजर ने बताया था कि शुभराज मैनेजर का न्यू आईडी डी बने रहे वो में मार दूंगा उस पर नवी नवी तेल का प्रोडक्ट मसाला का प्रोडक्ट पूरा भी वो डालता है उसी मेरे को बात मैंने को की थी ओके, ओके। तो, तो हो सकता है मतलब इंस्टा है या फिर यूट्यूब का इंस्टाग्राम का भी है हाँ। और यूट्यूब का वो ट्राइबल धमाका हमारा समलेश भाई और हमारे मेरा दोनों का आईडी है तो हमने नया चैनल लॉन्च किया है तो दोस्तों सब्सक्राइब कर लेना लेकिन वहाँ पे तो ट्राइबल के लिए है तो सिर्फ है ना वहाँ पे दूसरा बिजनेस का कोई दिखाया नहीं जाएगा वो पे। हा, हा, वो हमारे समाज समाज के के लिए दिखाएंगे, समझ के लिए दिखाएंगे आगे भी है ना बताते जाएंगे वो आई पे वही दिखेगा जहाँ समस्या क्या है क्या है हमारे समाज के लिए वही बताएंगे हम क्योंकि ट्राइबल किस चीज का है हमारा बिजनेस के लिए तो नहीं दिखाएंगे अलग है वो तुम्हारा अलग है वो मसाला क्या वो सुबराज मिलेगा और ये ट्राइबल धमाका है उसमें आदिवासी आएगा, आदिवासी प्रकृति पूजा आएगा आदिवासी नेचुरल कुछ भी वीडियो आएगा वो आदिवासी के टाइप आएगा, और और गुजर भाई मेरे तरफ से सभी यूट्यूबर क्रिएटर और मेरे हमारे जाने वाले हमारे साथ में जुड़ने वाले लोगों को और नहीं जुड़े वो लोगों को भी मेरे तरफ से एक संदेश है इंफॉर्मेशन है और मैसेज है आप लोग कितना भी बड़ा क्रिएटर बन जाओ कितना भी बड़ा यूट्यूबर बन जाओ लेकिन हमारा कल्चर मत भूलो हमारा कल्चर का भी पहले बताओ और बोला कि हमारे कल्चर में हमारे समाज में क्या क्या होता है कैसे रूढ़ी को, को मानते है कैसे बोला जाता है हमारे समाज को तो वो आप सीधा प्रसारण यह हमको वीडियो के माध्यम से बताते जब हम भी आदिवासी है लेकिन ज्यादा बाहर रहने के वजह से और ज्यादा गरीबी होने के वजह से पहले हम वो वो ज्यादा भूल भूलते जा रहे हैं क्योंकि जब हम Uh, हमारे पास में टाइम था तो हमारे पास में कुछ नहीं था ला ला। अभी वो टाइम कुछ नहीं था उसके वजह से हम उस धंधे में पढ़े बिजनेस में पढ़े तो बिजनेस में आते आते वो चीज में पूरी तरह से बोल चुका हूँ मेरे तरफ से बोल रहा हूँ वो कल्चर मुझे आपके एरिया का कल्चर है मेरे एरिया का कल्चर है वो पर डायरेक्ट लाइव बताना चाहिए कि कैसे पूछते हैं कैसे पूछते हैं फिर आपके एरिया में कौन सा कौन सा जो हमारा त्यौहार होता है आ, उसका पूजा कैसा होता है होली का, का। हाँ, जो अलग अलग त्योहारों का है ना आप लाइव बताओ तो लोगो को भी आपके ऊपर ग्रोह रहेगा कि आप ट्राइबल है सही में क्योंकि आप वो समाज के लिए भी कुछ कर रहे हैं वो सभी यूट्यूबर को बोलता हूँ क्रिएटरों को, को भी बोलता हूँ मैं कि ये लाइव बताओ हमारे कल्चर को हमारे रूढ़ी परंपरा पर को बचा के रखना हमारा काम है तो यूट्यूबर को संदेश है मेरे तरफ से तो थैंक यू अजीत भाई हमारा चैनल में मस्त संदेश आप बदल जेटला यूट्यूबर मैं मस्त संदेश आप बदल अजीत खूब खूब आभार

આપણે જે આદિવાસી સાંસ્કૃતિક અને કલાકારનો જે પ્રોગ્રામ રાખવામાં આવ્યો હતો આપણા સુબેર તાલુકામાં ઝરણ ગામ એમાં આપણા બે ટાઈગર નથી આવ્યા હતા એ બંને ટાઈગરે છે ને ફોનમાં સંદેશો એવી રીતે મોકલાયો ધવલભાઈએ એમ કીધું હતું કે ઉ મારું બજેટ ક્ષેત્ર ચાલુ છે એટલે મારે દિલ્હી જવાનું થશે એટલે અમારા સાથી મિત્ર વિજય પટેલ આવશે અને જે આપણા એમ લોકચાહિક જો એક બીજા આપણા ટાઈગર છે જે હર હંમેશા તમે જોઈ શકો છો હર હંમેશા એના છે ને એ સોશિયલ મીડિયામાં તડાકેદાર વિડિયો આવતા જ હોય છે સમાજ માટે ને કોઈ બી લડત માટે જેવા ટ્રાઈબલ કિંગ ચેતરભાઈ વસાવા એમણે પણ મને કીધું હતું કે ટાઈમના જરૂર નેક્સ્ટ ટાઈમ આવીશું ટાઈમ નહીં હતો એટલે માફ કરજો કેમ કે આખા એનું શિડ્યુલ ગોઠવાયેલું હતું એ એમને અમારાથી બી સાહેબની તારીખને લેવાઈ હતી એટલે બંને જે આ પ્રોગ્રામમાં છે ને મુખ્ય મહેમાનો જે ધવલભાઈ અને ચેતરભાઈ આવવાના હતા પણ એ આવીની શક્યા પણ એ લોકોએ કીધું હતું ટેલિફોનિક માફતે કે અમે ટેલિફોનિક વાતચીતમાં એણે કીધું હતું કે અમે નેક્સ્ટ ટાઈમે જરૂરથી આવશું અને તે ઘડી ટૂંક જ સમયમાં કદાચ આવશે કે ટાઈમ મળશે તમે તે ગોઠવીશું જ પોગ્રામમાં બીજો એક કોઈ સાંસ્કૃતિક તો આપણો પ્રોગ્રામ થઈ ગયેલો છે પણ કોઈ સમાજ માટે કોઈ નવી વિચારધારણા અમે લાવીશું અને તે દિવસે અમે જે લોકોની જે માગણી હતી ડાંગમાં લોકોની જે કે બધા જ નેતાઓ લાવજો અમે છે પબ્લિક જે આપણા ટ્રાઇબલ એરિયાનો હોય એક એક નેતા આવીને આપણા સામાજિક પ્રસંગમાં ઊભા રહીને તો એ લોકોને લોકચાહના એ લોકોની છે ને એ લોકોના રગ બધા જ ટાઈગરો માટે છે ને જેટલા બી પોલિટિક્સમાં જેટલા પણ આપણા આદિવાસી નેતાઓ છે એ લોકોને છે ને અમે બધાને આમંત્રણ કર્યા હતા પણ પરંતુ અમે જે ટૂંક સમયમાં તારીખ બહાર પાડી હતી એટલા માટે એ લોકો પણ ટાઈમની કેમ કે એ લોકોનો શેડ્યુલ બધો ગોઠવલો હતો અને અમે તરત જ રાખી દીધો હતો અને ચેતરભાઈનો અને એનો પણ ખૂબ ખૂબ આભાર કે એ લોકોએ અમને છે ને ટેલિફોનિક બધાને પબ્લિક સામે એમની વાત મૂકવાનો પેલું કીધું હતું એટલે એ અને અમે ખાસ નેક્સ્ટ ટાઈમ અજિત સર અને અમે ચેતરભાઈને ટૂંક સમયમાં મળીશું એ એ સાહેબને ભલે ટાઈમ હોય પણ અમે છે ને એક દિવસ અમે ટાઈમ કાઢીને અમે સ્પેશિયલ જઈશું પબ્લિક કોમેન્ટમાં કરે છે કે અજીત સર ચેતરભાઈ સાથે ક્યારે મુલાકાત લેશે અજીત સર ચેતરભાઈ જોડે ક્યારે મળશે ને એવું બધું કોમેન્ટમાં આવ્યા જ કરતું હોય છે પણ અમે ચોક્કસથી અમે એક દિવસે તે વિડીયો કાઢીશું કુચ દિન કે અંદર મેં હમ ચેતર કો નહીં જાણે વાળે હે મેં બી મિલા નહીં અમને સામને મેડિયો દેખતા હું तो काफ़ी दिन से हम कोशिश कर रहे हैं तो ये कुछ दिन के अंदर में ही हम समलेश भाई जाने वाले हैं साहब से टाइम ले लेंगे वहाँ समरेश भाई जिस दिन उस दिन हम मिलने चले जाएंगे वहाँ से हम लाइव वीडियो में आपको बताएंगे ओके जोहार जय आदिवासी जोहार